यारो गेम खेलना किसको नहीं पसंद है, आप सभी को बहुत पसंद होगा। लेकिन यारो अगर गेमिंग हमारी गेमिंग कीबोर्ड और माउस के साथ हो तो गेम खेलने का मज़ा ही कुछ और है। तो यारो आज हम लोग रिव्यू अनबॉक्सिंग करेंगे जेब्रॉनिक्स के जेब ट्रांसफार्मर गेमिंग कीबोर्ड और माउस के कॉम्बो की। तो हेलो यारो, मैं हूं आपका यार देवेश राज यारो, स्वागत है आपका अपने चैनल अनबॉक्स 5 पे। तो यारो आपको बॉक्स कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाता है। बॉक्स के पीछे इसके स्पेसिफिकेशंस लगे हैं, सामने की तरफ आपको जेब ट्रांसफार्मर जो कि इसका मॉडल नंबर है वो देखने को मिल जाता है। तो यारो चलिए सबसे पहले हम इसको कर लेते हैं अनबॉक्स। तो बॉक्स को कर लिया हमने अनबॉक्स। तो यार बॉक्स पैकिंग तो आपने देख ही लिया, हमें इस तरीके से मिलती है। तो बॉक्स के अंदर हमें अपना गेमिंग कीबोर्ड और माउस मिल जाता है। तो चलिए आते अपने माउस की तरफ। तो यार मैं माउस की बात करूं तो माउस का मुझे फर्स्ट इंप्रेशन काफ़ी अच्छा लगा। जो इसकी यार क्वालिटी है मुझे काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। आप जब इसको पकड़ेंगे तो आपको एकदम मतलब अच्छा लगेगा, काफ़ी फील जो क्वालिटी है जिसका वेट है काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे हमें ब्लेडेड केबल मिल जाती है, एक USB जो गोल्ड प्लेटेड हमें इसमें USB मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो यार इसमें हमें टोटल 6 बटन्स मिल जाती हैं। तो माउस काफ़ी अच्छा है। इसमें हमें यूज़र मैनुअल्स मिल जाती है, आप इसको पढ़ सकते हैं, DPI को समझ सकते हैं। टेंशन ना लो अगर आपको DPI में प्रॉब्लम आ रही है, अभी मैं सारा क्लियर कर दूंगा DPI क्या है, कैसे इसको यूज़ करना है। तो चलिए यार आते हैं अपने कीबोर्ड की तरफ। तो यार कीबोर्ड हमें एल्युमिनियम बॉडी में मिलता है। तो यार कीबोर्ड की तो क्वालिटी इतनी तगड़ी है, मजबूती तो दूर से इसमें मालूम पड़ जाती है। तो काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है, एल्युमिनियम का कीबोर्ड है। आप अगर किसी को यार मार दो ना, समझो वो गया मारना नहीं, मजाक है। अगर आप इसको यार परचेस करना चाहते हैं तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप अमेजोन से इसको परचेस कर सकते हैं। जिसकी कीमत है वो 1200 रुपये इसकी कीमत है। तो काफ़ी बजट फ्रेंडली भी कीबोर्ड है। इस बजट के अंदर गेमिंग कीबोर्ड मिलना मेरे हिसाब से काफ़ी ही मुश्किल बात है। और जेब्रॉनिक्स की ब्रांडिंग मिलती है। ओवरऑल मैं क्वालिटी की बात करूं यार, मुझे इसकी क्वालिटी वाकई में ही काफ़ी अच्छी लगी है। जब आप इसको फ्रंट में देखेंगे तो काफ़ी अच्छा लगेगा आपको। तो यार पीछे की तरफ हमें कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाते हैं। इसमें 2 स्टेप स्टैंड मिल जाते हैं। इसका मतलब ये है कि आपको 2 हाइट एडजस्ट यहाँ से कर सकते हैं। तो इसे आप अपने यूज़ के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे एक हमें ग्रिप दी हुई है जो कि हमारे कीबोर्ड को स्लिप होने से बचाती है। इस साइड हमें अपने इसके नोटिफिकेशन इंडिकेटर मिल जाते हैं जो कि हर एक कीबोर्ड में आपको देखने को मिलते हैं। तो यार बात करते हैं DPI की। तो DPI क्या है? DPI को यार जाना जाता है डॉट्स पर इंच। इसका मतलब ये है कि आप अपने माउस की स्पीड को इससे मेंटेन कर सकते हैं। सपोज दैट अगर आप इसको 30 to 100 DPI पे सेट कर देते हैं तो आप इसको पॉइंटर को अपने माउस को अगर आप थोड़ा सा मूव करेंगे तो एक कॉर्नर से लेकर दूसरे कॉर्नर तक आपका पॉइंटर मूव कर जाएगा। तो यार आते हैं माउस की तरफ। तो माउस में आपको नीचे की तरफ एल्युमिनियम देखने को मिल जाता है। इससे क्या फ़ायदा होता है, ये आप जब इसको यूज़ करेंगे तो ईजी टू यूज़ रहेगा, आप आराम से मतलब आप सरफेस पे इसको ईजिली यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें मैं आपको बता चुका हूँ टोटल 6 कीज़ देखने को मिल जाती हैं। तो इसकी जो हाइट है वो काफ़ी अच्छी है। तो आप जब इसको हाथों से पकड़ेंगे तो ग्रिपिंग आपकी काफ़ी अच्छी बनी रहेगी। जैसे कि मैं अगर बहुत ज़्यादा एडिटिंग करता हूँ, गेमिंग तो इतनी नहीं करता हूँ, तो मुझे काफ़ी ईजी रहता है। तो यार अब आते हैं अपने कीबोर्ड की तरफ। तो आप देख रहे हैं कितना प्यारा ये लग रहा है देखने में। जो LED दी हुई है काफ़ी अच्छी तरीके से उन्होंने दी है। जो मतलब इसकी लाइट है काफ़ी ब्राइट है, तो काफ़ी अच्छा देखने में लगता है। इसमें मेरे को एक कमी है, अभी मैं आपको बताऊंगा जब थोड़ी सी लाइट मैं अभी कम करूंगा। आप वीडियो को बने रहिए अपने साथ। अगर यारो आपको कोई भी कमेंट हो तो आप मेरे से बेझिझक पूछ सकते हैं, अब मैं आपके लिए बैठा ही हूँ बताने के लिए। तो यहाँ से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। इसमें लाइट को एडजस्ट करने के लिए एक अलग से ही की दी हुई है। इसमें भी आपको ब्रीथिंग का इफेक्ट देखने को मिल जाता है, माउस में भी आपको ब्रीथिंग का इफेक्ट देखने को मिल जाता है। तो यार अगर आपको ये पसंद आ रहा हो तो आप इसको परचेस करना चाहते हैं तो आप इसको अमेज़ॉन से परचेस कर सकते हैं। इसका जो प्राइस है वो 1200 रुपीज़ प्राइस है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आप इसकी साउंड सुनिए कीज़ की। तो यार इसमें जो माउस में हमें टोटल 7 कलर्स देखने को मिल जाते हैं। तो आप एक बार इस माउस को देख लीजिए, काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में भी। अभी मैं आपको पूरी लाइट ऑफ करके दिखाऊंगा तो आपको ज़्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग रहेगी समझने में कि इसकी लाइट कैसी है, इसकी LED कैसी है। फॉरवर्ड और बैकवर्ड ये बटन दी हुई हैं, आप इसको ईजी रहेगा जब आपको यूज़ करेंगे। तो नॉर्मली हर एक की गेमिंग माउस में ऐसे देखने को आपको मिल जाता है। यार ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी से लेके कीबोर्ड की स्मूथनेस काफ़ी अच्छी तरीके से इस कीबोर्ड में दी हुई है।
बट यारो अभी मैंने रूम की लाइट थोड़ी सी कम कर दी, तो आप देख रहे हैं ना इसकी कीज़ ब्लिंक नहीं होती हैं। तो ये काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम है इस कीबोर्ड में। आप अगर अच्छे यूज़र हैं तो आप इसको आराम से यूज़ कर लेंगे, आपको कीबोर्ड याद है तो आप इसको ईजिली यूज़ कर लेंगे। बट मोस्टली लोग कीबोर्ड को देख के ही यूज़ करते हैं, तो उनके लिए काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है यहाँ पे। तो आप देख रहे हैं ना यहाँ पे आपको एलईडी ब्लिंक होती हुई तो दिख रही है, बट आपको कीज़ कोई भी नहीं दिख रही हैं। आप अगर रात के टाइम यूज़ करते हैं तो ये आपके लिए काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो चलिए यारो अब आते हैं इसकी एलईडी की तरफ। तो यारो आप देख रहे हैं ना ये कितनी प्यारी देखने में लग रही है, अंधेरे में काफ़ी खूबसूरत देखने में एलईडी लगती है। अगर आप इसको रूम को पूरा बंद कर दें और तो ये देखने में कीबोर्ड काफ़ी ही अच्छा लगता है। यारो इसमें आपको टोटल 4 मोड्स मिल जाते हैं। तो चलिए यारो इसमें कुछ गेम खेल के देखते हैं। अगर यार ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। यार आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, हमारी इंस्टाग्राम आईडी है @unboxpy। आप हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। तो यार मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा।